जय गुरु जी। जैसा कि आप सबको पता है मौसम चेंज हो रहा है और इस बदलते मौसम में बहुत सारे लोगों को इंक्लूडिंग मी गले की प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे खांसी जुकाम, उसके बाद गले में दर्द होना, उसे फीवर हो जाना, ऐसी बहुत सारी समस्याएं सिर्फ गले दर्द से हो जाती। तो इसके लिए ना मैंने एक जबरदस्त रेमेडी सर्च करी थी और ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। तो इंग्रेडिएंट मैंने इसमें और ऐड ऑन करे हैं जिससे रेमेडी और भी इफेक्टिव बन गई है। तो जैसा कि आपको दिख रहा है ना, ये सारे इंग्रेडिएंट इसमें है लौंग, इलायची, सौंफ, अजवाइन और काली मिर्च। तो ये जितना मैंने दिखा रखा है ना, इतनी क्वांटिटी में आपने लेना है। और ये अदरक लेनी है। ये जितना भी सामान है इसको आपने ना कूट लेना है, थोड़ा मतलब ज्यादा महीन पाउडर नहीं बनाना है, बस ठीक अच्छा खासा कूट लेना है। इलायची है, अगर आप चिक्कल खाते हैं तो ही डालिए, अदरवाइज आप उसके अंदर का डाल दीजिए और चिक्कल को फेंक दीजिए। और बाकी सारे जो इंग्रेडिएंट है ना, उन सबको कूट कूट के अच्छे से उसका पाउडर बनाना है। और गुड़ को कढ़ाई में थोड़े पानी के साथ आपने पिघलने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद ये सारे इंग्रेडिएंट आपने मिक्स कर देने हैं और जो अदरक का पीस है उसको कद्दूकस करके आपने इसमें मिक्स कर देना है। और उसमें चुटकी भर हल्दी भी आपने ऐड करनी है। फिर ये कुछ इस तरह का टेस्टी सा एक गुड़ रेडी हो जाएगा लिक्विड फॉर्म में। इसको आपने ऐसे ही मतलब अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद ये जब ठंडा हो जाएगा ना, इसे आपने एक कंटेनर में या किसी भी आपने छोटी सी कटोरी वगैरह में इसे ट्रांसफर करके रख लेना है। तो आपको जब भी खांसी जुकाम या गले में दर्द की समस्या होना, इसको आपने 1 या आधा चम्मच लेना है गर्म पानी के साथ। इसको आपने सिंपल इसको चाटना है, उसके बाद गर्म पानी पी लेना है। तो गले का जो दर्द होता है, जो खांसी वगैरह होती है, इसे कंट्रोल हो जाएगी और इसे बहुत इफेक्टिव है। ट्राई जरूर करना। जय गुरु जी।